Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपके लाया हूँ आप अपनी यूट्यूब की वीडियो की नॉइज़ को ख़त्म कैसे कर सकते हैं। बहुत आसान तरीके से एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने से आप अपनी वीडियो की नॉइज़ को ख़त्म कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर का नाम है ऑडियो सिटी। आज की वीडियो में आपको ये बताऊंगा। अगर आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ।